आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो आज आप कहाँ जा रहे हैं? कहाँ से हो आप लोग? यूपी से। फर्स्ट टाइम कुल्लू मनाली? कैसा है कुल्लू मनाली? अब अपना नाम बताइए। आपका नाम? हुसैन, तारिक, अनस, इमरान, सोनू, नदीम, सोमदत्त ठाकुर। अभी देखो आगे कैसे मिलाता हूँ मैं। हीटर लगा के नहलाते सही था। Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on. Memories never change.
पहले बीच वाला गेट डाउन करेंगे, उसके बाद साइड लाइन में जाएंगे। ओके, गेट बैक, कम बैक हो जाओ अपनी। सारी उलझन छोड़ के हम हैं, दिल है और है आवारगी। कुछ दिन से हम लोग पर आता है, सबको नजर आया है जो दौर है आवारगी। गेट डाउन। Get down, get down. Come back. Come back, guys. हो गया। रस्सी छोड़ दो, रस्सी छोड़ दो। हो गए। अभी इधर देखिए कैसा लगा आपको रिवर राफ्टिंग। बाय बाय कर दो। मेरे को मत करना, कैमरे में करना। ये जो ऊंचाई है, चढ़ाई है, हम लोग की जान लेके रहेगी। ऑलरेडी हम लोगों ने कई चक्कर लगाए हैं 4th फ्लोर से 1st फ्लोर तक। तो तारिक भैया हमारे सद्दाम भाई जो हैं, जो ना चाहें वो करवा लें। पता नहीं कौन से चुल्ल काटी इनको। इनके बड़े भाई सोनू पेप्सी के लिए मना कर रहे हैं, हाँ। लेकिन बारिश में भीगने के लिए मना नहीं कर पा रहे हैं। वही है, हम तो डूबे से हम तुमको भी ले डूबेंगे। ये देखिए मुस्कुराते चले आ रहे हैं। ये देखिए, देखते हैं कैसी है यहाँ की माल रोड। इसके बारे में सुना होगा, सुना नहीं है, फिर भी चले आए हैं। देखते हैं कैसा क्या है यहाँ का मंजर, कैसे हैं हालात। लेकिन मौसम बहुत ठंड है। वही है, अब देखते हैं मिलता है नहीं मिलता है। बाकी तारीख, सोनू और ये जो आए हैं हमारे सद्दाम भैया, तो मुकाबले हो रहे थे। हाँ, मुकाबले हो रहे थे। इनको छोटे बच्चों के कपड़े चाहिए। अब ये पता नहीं आप फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं या भतीजे के ले रहे हैं, समझ नहीं आया अभी तक। अब ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन बारिश ने का बिगाड़ दिया है। बोलो तो आगे आगे मान लो यहाँ पे होटलों कमी नहीं लगने वाले हैं। जहाँ देखो होटल ही होते हैं, होटल ही होते। वही की तो भरमार है। कानपुर क्या बोलते हैं उन्नाव में इधर होता है। हुसैन भाई आप क्या खाएंगे? हमको पहले हमारा पहले रूम से मकसद लेना था दूध पीने का। दूध पियेंगे हुसैन भाई? बता देते कोई मिलता तो पिला देते। अब दूध पीना है तो कढ़ाई दूध पियेंगे। हमारा उसका तो एक ही बस भाई इतना ही है ना, इतना ही है। हाँ बस।
ये अनस भाई हमारे रबड़ी खाते हुए, अभी खाएंगे तो हम वो भी दिखाएंगे आपको वीडियो। और भाई बस बस, और बस। बात खा जाएगा, इसको छोड़ दी। एक नंबर ठंडी लग रही है। दूध ऊपर दिखाओ। ये हम लोगों का काला जामुन और दूध, ये हुसैन भाई पीते हुए। इधर रबड़ी को दे। रबड़ी वाले भाई रबड़ी दिखाइए। रबड़ी का भाई हाँ भाई सही है।